ଓଡ଼ିଶା ମୁଁ ଜାଗୃତି ମହାନ୍ତି ବୁଲେଟିନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ବର୍ତ୍ତମାନର ଏକ ବଡ଼ ଖବରକୁ ନେଇ। କଂଗ୍ରେସର ବରିଷ୍ଠ ନେତା ତଥା ପୂର୍ବତନ ଅର୍ଥମନ୍ତ୍ରୀ ପି ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ଉପରେ ଝୁଲୁଛି ଗିରଫଦାରୀ ଖଣ୍ଡା। ତାଙ୍କ ଉପରେ ଅଧିକ ଟାଣ ହେଉଛି ଆଇନର ଦଫା ଏବଂ ମଙ୍ଗଳବାର ଅପରାହ୍ନରୁ ହିଁ ତାଙ୍କ ଉପରେ ଗିରଫଦାରୀର ଖଣ୍ଡା ଝୁଲୁଥିବା ବେଳେ ତାଙ୍କ ଘରେ ଜଗି ରହିଛି ସିବିଆଇ ଟିମ୍। ଆଇଏନ୍ଏକ୍ସ ମିଡିଆ ମାମଲାରେ ଦିଲ୍ଲୀ ହାଇକୋର୍ଟରେ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ଜାମିନ ଆବେଦନ ଖାରଜ ହେବା ପରଠାରୁ ସେ କୁଆଡ଼େ ଗାଏବ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ଫୋନ୍ ବି ସ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ରହିଛି। ହାଇକୋର୍ଟରୁ ନିରାଶ ହେବା ପରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ଅନ୍ତରୀଣ ଜାମିନ ଆବେଦନ କରିଛନ୍ତି ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ଓକିଲ, ଯାହା ଉପରେ ଆଜି ସକାଳ 10:30ରେ ଶୁଣାଣି ହେବ। ଗତକାଲି ହାଇକୋର୍ଟରୁ ଜାମିନ ଆବେଦନ ଖାରଜ ହେବା ପରେ ତାଙ୍କ ଘରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ ସିବିଆଇ ଟିମ୍। ଇଡି ଟିମ୍ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ଦିଲ୍ଲୀସ୍ଥିତ ବାସଭବନରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ। ଦୀର୍ଘ ସମୟ ଧରି ଅପେକ୍ଷା କରିବା ପରେ ବି ସେମାନେ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କର କୌଣସି ଖୋଜଖବର ପାଇପାରିନଥିଲେ। ତାଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ପଚରାଉଚରା କରାଯାଇଥିଲା ସିବିଆଇ ଟିମ୍ ପକ୍ଷରୁ। ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ଘରେ ନଥିବା ବେଳେ ତାଙ୍କ ମୋବାଇଲ୍ ଫୋନ୍ ବି ବନ୍ଦ ରହିଛି। ଗିରଫ ହେବା ଭୟରେ ସେ କେଉଁଆଡ଼େ ଆତ୍ମଗୋପନ କରିଥାଇପାରନ୍ତି ବୋଲି ସନ୍ଦେହ କରାଯାଉଛି। ରାତି ସାରା ସିବିଆଇର ଦୁଇଜଣ ଅଫିସର ତାଙ୍କ ଘରେ ହିଁ ରହିଥିଲେ। ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କୁ ହାଜର ହେବା ପାଇଁ ରାତି ଅଧରେ ତାଙ୍କ ଘର ଆଗରେ ନୋଟିସ୍ ବି ଲଗାଇଥିଲା ସିବିଆଇ। ଆଜି ସକାଳୁ ପୁଣି ଥରେ ପୁରା ସିବିଆଇ ଟିମ୍ ତାଙ୍କ ଘରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କୁ ଘରେ ପାଇନଥିଲା। ଦିଲ୍ଲୀ ହାଇକୋର୍ଟରୁ ଝଟକା ପରେ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ଆବେଦନ କରାଯାଇଛି। ଗତକାଲି ତାଙ୍କ ଓକିଲ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ ଯାଇଥିଲେ ବି ମଙ୍ଗଳବାର ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଶୁଣାଣି କରିବାକୁ ମନା କରିଦେଇଥିଲେ ସର୍ବୋଚ୍ଚ ଅଦାଲତ। ଆଜି ସକାଳ 10:30ରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ମାମଲାର ଶୁଣାଣି ହେବ। ପି ଚିଦାମ୍ବରମ୍, କଂଗ୍ରେସର ବରିଷ୍ଠ ନେତା ତଥା ଓକିଲ କପିଲ ଶିବଲ, ଅଭିଷେକ ମନୁ ସାଂଘଭି ଏବଂ ସଲମାନ ଖୁର୍ସିଦ୍ଙ୍କୁ ଭେଟିଥିଲେ। ଆଇଏନ୍ଏକ୍ସ ମିଡିଆ ଦୁର୍ନୀତି ମାମଲାର ଯାଞ୍ଚ କରୁଥିବା ଉଭୟ ସିବିଆଇ ଏବଂ ପ୍ରବର୍ତ୍ତନ ନିର୍ଦ୍ଦେଶାଳୟ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ଆଗୁଆ ଜାମିନ ଆବେଦନକୁ ହାଇକୋର୍ଟରେ ବିରୋଧ କରିଥିଲେ। କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଚିଦାମ୍ବରମ୍ ଏଡ଼େଇ ଦେଉଛନ୍ତି ବୋଲି ଉଭୟ ଏଜେନ୍ସି କୋର୍ଟରେ କହିଥିଲେ। ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କୁ ହାଜତକୁ ନେଇ ପଚରାଉଚରା ଜରୁରୀ ବୋଲି ଦୁଇ ଏଜେନ୍ସି ପକ୍ଷରୁ କୋର୍ଟରେ ଯୁକ୍ତି ଉପସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଥିଲା। ତେବେ ପୁରା ମାମଲାକୁ ନେଇକରି ସ୍ଥିତି କ'ଣ ରହିଛି ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ସିଧାସଳଖ ଆମର ସହଯୋଗୀ ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ପ୍ରତିନିଧି ସୁଶୀଲ ପାଣ୍ଡେଙ୍କ ପାଖକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଯାଉଛୁ। ସୁଶୀଲ, ଚିଦାମ୍ବରମ୍ଙ୍କ ହାଇକୋର୍ଟ ସେ ଝଟକା, ଉସ୍କେ ଉପର ସିବିଆଇ ନେ ଘେରା, ଆଜ ଏସ୍ସି ମେ ସୁନୱାଇ। जी देखिए जगृति, साफ तौर से सुप्रीम कोर्ट आज पी चिदम्बरम का भविष्य तय कर सकता है, क्योंकि पी चिदम्बरम पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और दोनों जांच एजेंसियां जो हैं सीबीआई और ईडी लगातार उनकी तलाश कर रही हैं। जोरबाग में जो दिल्ली में उनका घर है, सीबीआई की टीम लगभग 3 बार उनके घर पहुंची है, यानी कि कल पहुंची, फिर रात में 1:30 बजे दोबारा सीबीआई की टीम उनके घर पहुंची और सुबह भी टीम उनके घर पहुंची है। सीबीआई ने उनके घर के बाहर एक नोटिस भी चिपकाया है जिसमें कहा है कि आप इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करें। महत्वपूर्ण मामला यह है कि जब 10:30 बजे जो सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो अयोध्या मामले की सुनवाई कर रहे हैं, तमाम जो वरिष्ठ जज हैं वो 5 जजों की संवैधानिक पीठ में बैठे हैं, तो ऐसे में जस्टिस रमन्ना यानी कि कोर्ट नंबर 3 में बैठेंगे और उनके सामने आज इस मामले को मेंशन किया जाएगा, उनके सामने जल्द सुनवाई की बात कही जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ये तय होता है कि सुप्रीम कोर्ट इस याचिका पर कब सुनवाई करता है। सुप्रीम कोर्ट अगर आज इस याचिका पर सुनवाई के लिए राजी होता है तो देखना यह होगा कि कितने बजे सुप्रीम कोर्ट यह तय करेगा कि पी चिदम्बरम की याचिका पर सुनवाई की जाए। महत्वपूर्ण सवाल इस मामले में यह है कि सलमान खुर्शीद दिल्ली हाई कोर्ट के उन तमाम फैसलों का जिक्र करेंगे। सुप्रीम दिल्ली हाई कोर्ट में जब इस पूरे मामले की सुनवाई चल रही थी तो सीबीआई और ईडी ने साफ तौर से ये कहा था कि पी चिदम्बरम से पूछताछ करना बहुत आवश्यक है और बिना उनको हिरासत में लिए पूछताछ नहीं किया जाएगा। हाईकोर्ट के कल आदेश आने के बाद 3:40 के आसपास कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन चीफ जस्टिस इस मामले की सुनवाई से पहले उठ चुके थे। चीफ जस्टिस की रजिस्ट्रार से इस पूरे मामले को मेंशन किया गया, लेकिन रजिस्ट्रार ने जब चीफ जस्टिस से बात की तो चीफ जस्टिस ने इस याचिका पर तुरंत सुनवाई से मना कर दिया। उन्होंने साफ तौर से कहा कि जो सीनियर मोस्ट जज हैं उस मामले की सुनवाई करें। तो आज कहीं ना कहीं चिदंबरम का भविष्य सुप्रीम कोर्ट तय करेगा। ये देखना है कि सुप्रीम कोर्ट से पी चिदंबरम को राहत मिलती है या फिर नहीं, क्योंकि कहीं ना कहीं आईएनएक्स मीडिया से ये जो पूरा मामला जुड़ा हुआ है उस पूरे मामले में जागृति
ये पूरा जो विवाद है वो सीबीआई और ईडी ये कह रही है कि उस समय जब ये वित्त मंत्री थे तो उन्होंने अपने बेटे वित्त कार्ति चिदंबरम को फायदा पहुंचाया था, यानी कि अपने पद पर रहते हुए उसे फॉरेन फंडिंग को लेकर पैसे दिए गए थे। इंद्राणी मुखर्जी जो इस पूरे केस की एक की एक्यूज्ड है, वो फिलहाल अब सरकारी गवाह बन चुकी है और उन्होंने सीबीआई और ईडी को ये बताया है कि पी चिदंबरम की भी भूमिका इस पूरे मामले में रही है। इसके बाद कहीं ना कहीं शक बढ़ जाता है और सवाल ये भी है कि दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले में ये साफ तौर से कहा गया है कि प्रथम दृष्टया में ऐसा लगता है कि पी चिदंबरम की संलिप्तता इस मामले में है। तो अब कहीं ना कहीं बड़ा सवाल यह है कि अगर आईएनएक्स मीडिया में अगर घोटाला हुआ है तो चिदंबरम की भूमिका कितनी है और उन्होंने कार्ति को फायदा क्यों पहुंचाया, अपने पद पर रहकर अपने पद का दुरुपयोग, यह कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का मामला बनता है और इसी के आधार पर सुप्रीम कोर्ट में फिलहाल इस याचिका पर चिदंबरम पहुंचे हैं। उन्होंने गुहार लगाई है कि उन्हें फिलहाल प्रोटेक्शन दिया जाए, उन्हें गिरफ्तार न किया जाए। जनवरी से इस पूरे मामले में लगातार उनको राहत मिली हुई है, उनको लगभग 8 महीने से वो फिलहाल एंटीसिपेटरी बेल पर थे। तो अब देखना यह है कि जब 10:30 बजे इस याचिका पर जागृति सुनवाई होगी तो क्या कुछ फिलहाल सुप्रीम कोर्ट आदेश देता है। जी सुशील, कल से उनके घर पे सीबीआई मौजूद है। उसी बीच एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगी आपसे कि आखिर कहां गए अभी वो, उन्हें जमीन खा गई या फिर आसमान निकल गया, उसको लेके भी अभी प्रश्न उठ रहा है। जी देखिए जागृति, ये साफ है कि सुप्रीम कोर्ट दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के बाद इस पूरे मामले में पी चिदम्बरम चूंकि एक वरिष्ठ एडवोकेट है तो उनको ये पता था कि जांच एजेंसियां उनके घर पर दबिश डालेगी, क्योंकि वो इस पूरे मामले को बेहतर समझते थे। क्योंकि हाई कोर्ट में जब इस पूरे मामले में बहस चल रही थी तो सीबीआई और ईडी दोनों इस बात पर बार बार दबाव डाल रहे थे कि बिना उनको कस्टडी में लिए पूछताछ संभव नहीं है। तो इसीलिए फिलहाल चिदंबरम अपने घर पर मौजूद नहीं है, लेकिन ये जरूर है कि वो दिल्ली एनसीआर में मौजूद हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश का इंतजार कर रहे हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट के का आदेश आ जाता है और उन्हें राहत मिल जाती है तो चिदंबरम सामने आ जाएंगे, और अगर उन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिलती है तो ये तय है कि चिदंबरम सरेंडर जरूर कर देंगे। जी अभी बढ़ने लगी है समस्या, आपके सूचना के लिए धन्यवाद सुशील। दर्शक बंधु ये थे न्यूज 18 प्रतिनिधि सुशील पांडे जी की अपन मन को अपडेट।